हे माय यूट्यूब फैमिली, तो हम लोग निकल चुके थे मार्केट के लिए क्योंकि हम लोग को आज घर पर कुछ बनाना नहीं था। तो हम लोग गए कैफे, उसका नाम था एचडी कैफे। हम लोग वहाँ जाते ही रहते हैं एंड वहाँ का टेस्ट बहुत ही यमी है। फिर हमने ऑर्डर किया पिज्ज़ा, फिंगर फ्राइज और चाट कटोरी, जो इन सब ने फिनिश किया। और मुझे कुछ खाना नहीं था तो मैंने वेनिला शेक पिया जिसका टेस्ट बहुत ही अच्छा था। फिर इन दीदी लोग ने खाया, फिर सब फिनिश किया। फिर हम लोग निकल चुके थे घर के लिए। मुझे वहाँ का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है बट मैं अभी किसी कारण से खा नहीं रही हूँ।